رحم الله من قرأ الفاتح. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على ما عرفنا من نفسه وألهمنا من شكره وفتح لنا من أبواب العلم بربوبيته ودلنا عليه من الإخلاص له في توحيده وجنبنا من الإلحاد والشك في أمره حمدا لا منتهى لحده ولا حساب لعدده ولا مبلغ لغايته ولا انقطاع لعمده والصلاة والسلام والتحية والإكرام ولا خير خلقه وأشرف بريته وحامل وحيه ومبلغ رسالاته سيد المرسلين خاتم النبيين أبي القاسم محمد الصلاة والسلام على أهل بيته الأطيبين الأطهرين المعصومين المنتجبين ولعنة الله على أعدائهم أعداء الله أجمعين. أما بعد، فقد قال الحسين بن علي عليهما الصلاة والسلام: ألا ترون إلى الحق لا يعمل به وإلى الباطل لا يتناهى عنه. صلوات على محمد وعلى محمد. سرکار سید الشہداء حضرت امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے نورانی کلام کا یہ حصہ جو آپ کا ایک مختصر خطبہ ہے، اس میں سے یہ لیا گیا ہے. اس میں امام فرماتے ہیں کہ کیا تم دیکھتے نہیں، لشکر کو مخاطب کر کے فرماتے ہیں: الا ترون، کیا تم دیکھتے نہیں، الا الحق لا یعمل به، حق کی طرف کہ جس کے اوپر عمل نہیں کیا جا رہا ہے، و الا الباطل لا یتناہى عنہ، اور کیا تم باطل کی طرف نہیں دیکھتے کہ جس سے روکا نہیں جا رہا ہے. اور اس کے بعد آگے امام فرماتے ہیں کہ ایسی حالت میں لیرغب المؤمن فی لقاء ربہ، مومن ایسے وقت میں اپنے پروردگار سے ملاقات کی آرزو کرتا ہے، ایسے وقت میں کہ جب حق پر عمل نہ ہو رہا ہو اور باطل سے روکا نہ جا رہا ہو. اور پھر اس کے بعد امام نے فرمایا کہ ایسی حالت میں موت اگر آ جائے تو وہ سعادت کے سوا کچھ نہیں ہے. لا ار الموت الا سعادہ والحیات مع الظالمین الا برامہ. اگر اس عالم میں حق کے لیے اور حق کی حفاظت کے لیے موت آ جائے تو یہ سعادت کے سوا کچھ نہیں ہے، اور اگر ذلت کے ساتھ ظالموں کے ساتھ زندہ رہنا پڑے تو یہ ذلت و رسوائی کے سوا کچھ نہیں. امام کا جو اصلی دغدغا اور اصلی درد تھا وہ یہ تھا کہ حق امت مسلمہ ہے لیکن حق نہیں ہے، نمازیں ہیں لیکن حق نہیں ہے، روزہ ہے لیکن روح بندگی نہیں ہے، حج ہے لیکن وہ روح عبادت نہیں ہے جو انسان میں ہونا چاہیے. کیونکہ حق کا سلسلہ جا کر جڑتا ہے اللہ سے. اللہ کے اسماء میں سے ایک اسم، اللہ کے ناموں میں سے ایک نام حق ہے. کہتے بھی ہو الحق، کیونکہ ہر حق کی بازگشت ذات پروردگار کی طرف ہے. اور کل آپ کے سامنے عرض کیا گیا کہ یہ جو موضوع بھی آپ کے سامنے ہے، اعلان کیا گیا کہ حق و باطل کے معرکے میں حسینیت کا کیا کردار رہا ہے، ہم ان مجلسوں میں یہی دیکھنے کی کوشش کریں گے انشاءاللہ
कि जहाँ जहाँ भी जिस हालत में भी जब हक़ को बातिल का मार्का छिड़ा है तो हक़ की मदद करने के लिए हुसैनियत हमेशा मौजूद है। हुसैन इब्न अली ने हक़ की फ़िक्र करते हुए इतनी अजीम क़ुरबानी जब पेश की तो जब तक भी हक़ को बातिल की जंग है वहाँ पर हुसैन इब्न अली और हुसैनियत अपना किरदार अदा कर रही है। ये कल के इशारे में हो चुका है कि हक़ को बातिल का मार्का हमेशा है। कोई ये तसव्वुर ना करे कि तारीख़ में कभी कभी हक़ व बातिल का मार्का हुआ है, ना, हक़ व बातिल का मार्का हमेशा है, हक़ व बातिल की जंग हमेशा है और हक़ व बातिल के दरमियान में टकराव भी हमेशा है। अगर फुर्सत हुई, चूँकि आज थोड़ा मजलिस में देर हो गई है, फुर्सत हुई तो आपके सामने अर्ज़ करेंगे कि आज या बाद के दिनों में कि लाजिम नहीं है कि ये जंग तलवार ही से हो, लाजिम नहीं है कि ये जंग असलहे ही से हो। कभी कभी फ़िक्र और आइडियोलॉजी की जंग असलहों की जंग से भी कहीं ज़्यादा अहमियत रखती है। अफकार की जंग, अकीदों की जंग, सोच की जंग, रविश की जंग, तरीक़े ज़िंदगी की जंग, ये जंग कहीं ज़्यादा अहमियत रखती है उस जंग से जो असलहों से लड़ी जाती है, जो तलवारों से लड़ी जाती है या जो जदीद असलहों से लड़ी जाती है। लेकिन जो चीज़ यकीनी है वो ये है कि मारके हक़ व बातिल ये कभी रुकने वाला नहीं है। पहले ही दिन से शुरू हुआ है, हक़ व बातिल का मारका पहले ही दिन से शुरू हुआ है। आदम को वजूद में लाते ही बात सिर्फ फरिश्तों के सजदे करने की नहीं थी। हज़रत आदम को ये भी पहचानवाना था कि अगर तुम्हें हक़ का नुमाइंदा बना के भेजा जा रहा है तो अपने मुकाबिल के बातिल को भी पहचान लो, पहले ही दिन से पहचान लो, ऐसा ना हो कि बातिल के मुकाबले में धोखा खा जाओ। क्योंकि सिर्फ फरिश्तों के सजदे कराने का मसला नहीं था, ये भी बताना था कि कौन लोग हैं जो सजदा कर रहे हैं और कौन है जो सजदा नहीं कर रहा है। और सिर्फ सजदा ही नहीं कर रहा है बल्कि ये कसम खा रहा है, परवरदिगार की इज्जत की कसम खा रहा है कि लाकुदन्ना सिरातकल मुस्तकीम, हम सिरात मुस्तकीम पर हमेशा बैठे होंगे। किस लिए? ताकि राह हक और राह सिरात मुस्तकीम पर जो चलने वाले हैं उनकी राह में रुकावटें डालते हैं। तो कोई ये सोच के नहीं बैठ जाए कि कभी हाबिल और काबिल में जंग हो गई थी, कभी मूसा और फिरौन में जंग हो गई थी, कभी इब्राहिम और नमरूद में जंग थी, कभी हुसैन इब्न अली सलामुल्लाह अलैह और यजीद के दरमियान में जंग थी और हुई थी तारीख में, ना, ये जंग हमेशा जारी है। हक़ व बातिल का मारका हमेशा जारी है। एक इशारा कल किया गया कि बातिल बातिल में मुमकिन है हो जंग और आमतौर से होती है, इसकी भी पूरी तारीख है। हक़ को बातिल में हमेशा जंग होगी और हक में कभी जंग नहीं हो सकती। ये हो गई गुफ्तगू। हक और हक के दरमियान में कभी जंग नहीं हो सकती। अगर कोई ये देखे कि लगे इंसान को कि दो हक आपस में लड़ रहे हैं तो धोखा नहीं खाए, अगर लापस में लड़ रहे हैं तो दोनों हक नहीं हो सकते। चाहे नमूना भी कल आपके सामने पेश किया, चाहे दो मौलवी हों, चाहे दो मेंबर हो, चाहे दो मस्जिदें हों, चाहे दो हुसैनिये हों, चाहे दो जितने भी आप शुमार कर डालें, अगर आपस में लड़ रहे हैं तो ये दोनों कभी हक नहीं हो सकते। उसमें हतमन एक ना एक बातिल ज़रूर होगा या शायद मुमकिन है दोनों बातिल हों। अगर दोनों अपनी जंग लड़ रहे हों, अपने नफ्स की जंग लड़ रहे हों तो दोनों बातिल हैं, क्योंकि मेयार ज़ात परवरदिगार है। कुरान क्या कहता है? कुरान कहता है ज़ालिका बिअन्नल्लाह हुवल हक। हक कौन है? अल्लाह की ज़ात, ये हक है। लेकिन क्या सिर्फ अल्लाह की ज़ात के हक को पहचानवा कर कुरान खामोश हो जाएगा? कहा नहीं, बातिल का पहचानवाना भी लादिम है। वान्ना मा यदऊना मिन दून ही फहुवल बातिल, और जो कुछ भी गैर खुदा की तरफ ले जा रहा हो और दावत दे रहा हो वो बातिल है, चाहे वो अपनी ही तरफ क्यों ना बुला रहा हो। कभी कभी हमें अपनी तारीफ ज्यादा अच्छी लगती है, अपनी तारीफ और अपनी मद ज्यादा अच्छी लगती है उसके मुकाबले में कि हमारे दीन की तारीफ की जाए। दीन को बदनाम कर रहे होते हैं अपनी तारीफ के लिए। तो ये कौन से हुआ? ये सब मेयार कुरान ने बताया है। कुरान ने कहा कि ज़ालिका बिअन्नल्लाह हुवल हक। ये रवायत भी नहीं है कि अगर तहकीक की जाए कि ये रवायत और हदीस सही है या सही नहीं है, क्योंकि हदीस और रवायत उसी को मानना है जो सही रवायत है।
सही रवायतों के दरमियान में बहुत सारी बातिल रवायतें भी लाकर दाखिल की गई हैं। उलमा का और मराजे का और फुकहा का एक अहम काम यह होता है कि मुसलसल तहकीक करते रहें ताकि सही रवायतों को और सही हदीसों को गैर सही हदीसों से जुदा करें, जुदा करते रहें, हर एक तहकीक करता रहे। ये भी नहीं कि पहले ज़माने में मसला अल्लामा मजलिसी तहकीक कर चुके हैं या अल्लामा मजलिसी का नाम नहीं लेते हैं, आप मसला शेख तौसी तहकीक कर चुके हैं तो हमारे लिए करना ज़रूरी नहीं ना। शेख तौसी ने अपने ज़माने के अतबार से तहकीक की है, आप मज़ीद और तहकीक करते रहें। रवायतों में तो यह है कि तहकीक अहले सुन्नत के यहाँ भी है, शियों के यहाँ भी है कि तहकीक होती है। पूरी एक इल्म मौजूद है इल्म रजाल के नाम पर कि जहाँ पर सिर्फ आकर उस इल्म में ये पहचाना जाता है कि वो लोग कि जिन्होंने रसूलुल्लाह से और रसूलुल्लाह के बाद आइम्मा से रवायतें की हैं, और अहले सुन्नत में जो है सिर्फ रसूलुल्लाह ही की हदीस मेयार है, जिन्होंने जो रवायतें की हैं उन रवायत को बयान करने वाले कितने सच्चे थे, उनका हाफजा कैसा था, किस ख़ानदान के थे, उनके पहले के मज़हब क्या था, उनके बाद के मज़हब क्या था, बीच में उनका अकीदा कैसा था, शुरू में अकीदा कैसा था, चूँकि ऐसे लोग भी थे जो इब्तदान में असल मोमिन थे लेकिन बीच में अकीदा तब्दील हो गया। तो ये देखा जाता है ये रवायत सही अकीदे के वक्त की थी या अकीदा तब्दील होने के बाद रवायत की है। और इसके अलावा बहुत सारी चीज़ें और देखनी पड़ती हैं, और ये सब देख के ये तहकीक करके इस नतीजे तक पहुँचा जाता है कि रवायत सही है या सही नहीं है। क्योंकि अगर हदीस और रवायत सही होगी तभी उससे अल्लाह का हुक्म मालूम होगा। चूँकि मेयार क्या है, मेयार ये है कि इन तमाम रवायतों से अल्लाह का हुक्म और अल्लाह का कानून निकालना है। अगर रवायत सही ना हो तो मुमकिन है कि हदीस के नाम पर हम धोखा खा जाएं और अल्लाह की जो बात ना हो उसे हम अल्लाह की बात समझने लगें, या अल्लाह का जो हुक्म ना हो उसे हम अल्लाह का हुक्म समझें। ये सारी बातें ये सब रवायत की और हदीस की है, और एक बड़ा बाब है और बड़ा चैप्टर है, और इसी सारी जहमतों का नाम इसको कहते हैं इज्तिहाद, जो मुज्तहिदीन करते हैं, जो फुकहा करते हैं। एक बहुत ही तुलानी है जिससे बहुत ज़्यादा इल्म की ये एक इल्म है, वरना और 10-12 इल्म और हैं जो ज़रूरत होती है सारे इज्तिहाद करने के लिए। लेकिन ये सारी बातें वहाँ की जाती हैं जब हदीसों का चैप्टर खुला हुआ हो। लेकिन अगर कुरान है तो कुरान में सिर्फ ये बहस तो हो सकती है कि कुरान की आयत को हम सही समझे या नहीं समझे, लेकिन इस बहस की कोई गुंजाइश नहीं है कि ये बात सही है या सही नहीं है, जो कि अल्लाह की तरफ से है पर साबित है तमाम उम्मत मुस्लिमा के लिए। तमाम उम्मत मुस्लिमा का जिस बात पर इत्तफाक है कि जो कुरान है वो सब के सब अल्लाह का कलाम है, ना उसमें कोई तहरीफ हुई है, ना उसमें कुछ कमी हुई है, ना उसमें कुछ ज्यादती हुई है, वो जो कुछ है वो साबित है, उसके सही होने में किसी को शक नहीं। बीच में कुछ लोग हैं, कुछ शियों में भी हैं, कुछ अहले सुन्नत में भी हैं, माजरत के साथ ये अहम बात थी जो मैं अर्ज करता चला जा रहा हूँ, कि जिन्होंने बाज रवायतें ऐसी बयान की कि कुछ रवायत की हाँ ये आयत थी और ये आयत नहीं थी, लेकिन तमाम शिया और सुन्नी फुकहा उलमा ने आकर इस बात की तरदीद की है कि किसी भी तरह का इन्हराफ कुरान में और तहरीफ कुरान में मुमकिन नहीं है, जिसकी सबसे बड़ी दलील खुद कुरान की आयत ही है कि कुरान कहता है कि इन्ना नहनो नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून। इन्ना यानी हमने, अल्लाह कहता है ताकीद के साथ कहता है, चूंकि इन्ना के माने भी हम हैं, नहनो के माने भी हम हैं, यानी इन्ना में भी हम हैं, नहनो में भी हम हैं, नज़्ज़लना में जो नून है और बाद में वो भी हम है। अभी अरबी ग्रामर में आपको नहीं छोड़ूंगा वरना अभी आपको नींद आना शुरू हो जाएगी। इन्ना नहनो नज़्ज़लना, बेशक तीन हम के साथ बेशक भी लगा हुआ है, बेशक हम ही हैं जिसने कुरान को नाजिल किया है, वह इन्ना लहू लहाफ़िज़ून, हम ही हैं जो कुरान की हिफाजत करने वाले। अगर अल्लाह इस बात का अगर यकीनी अम्र बनाकर पेश कर रहा है कि हम ही कुरान की हिफाजत करने वाले हैं, तो फिर कुरान में किसी तरह की तहरीफ मुमकिन नहीं है। है हमारी भी बाज़ किताबों में है, बाज़ अहले सुन्नत की किताबों में है, बाज़ उलमा हमारे उन्होंने किताब कभी लिखी थी बाद में पछताए भी कि हमने गलत लिखा था, ये भी है। लेकिन हमारे तमाम फुकहा ने आके मना किया कि नहीं, कुरान में किसी तरह की तहरीफ मुमकिन नहीं है। अब ये बात आ गई तो एक वाकये में छोटा सा सुना दूं, अगरचे हमारे बहुत मौजू का नहीं है,
कुछ दिन पहले की बात है, उस्ताद बुजुर्गवार ईरान में आके बयान कर रहे थे, आयतुल्लाह जाफर सुभानी, नहीं मालूम ये नाम आपने सुना है, कितना सुना है, बहुत ज़्यादा इल्मी खदमात अंजाम दी, 100 से ज़्यादा किताबें भी हैं, जिंदा हैं और बड़े मराजे में से हैं। उनके दामाद ने आगे वाक्य सुनाया कि उनसे जाके ये अर्ज़ किया, उनके दामाद भी एक बड़े आलिम हैं, उनसे जाके अर्ज़ किया कि अहले सुन्नत हमारे ऊपर ये कभी कभी बास अहले सुन्नत कहते हैं कि कुरान में तहरीफ के कायल, शिया कुरान में तहरीफ के कायल हैं। बाद जवान भी आगे सवाल करते हैं कि इसका क्या मतलब है, कुरान में कुछ कम जाती हुई है, कुरान की आयत पढ़ने के बाद कम से कम कुरान की एक आयत को याद रखे, कम से कम तर्जुमा ही सही, कि अगर ये किसी तरह की बात छिड़े तो दलील के तौर पर ये पेश करें कि अल्लाह ये कहता है कि हम ही कुरान की हिफाजत करने वाले हैं, हमने ही नाजिल किया है, हम ही हिफाजत करेंगे। और भी आयतें हैं, मतलब कुरान कहता है ला यातिहिल बातिल, कुरान की तरफ बातिल नहीं आ सकता, ना आगे से ना पीछे से ना दाहिने, किसी भी तरफ से कुरान में बातिल नहीं आ सकता, तहरीफ बातिल है और बातिल कुरान की तरफ आ ही नहीं सकता, लिहाजा कुरान महफूज है और यही कुरान। हाँ ठीक है, माने में इख्तलाफ होता है, तर्जुमा करने वालों में इख्तलाफ होता है, तर्जुमा करने वाले कोताहियां भी कर जाते हैं कभी कभी, इसीलिए तकाजा यह है कि कम से कम उम्मत मुसलमान का हर फर्द कोशिश करे अरबी जबान इस हद तक सीखने की कि कुरान को समझ सके। ये पहले भी कहा गया है कि हम नमाजें पढ़ते हैं, पूरी नमाज पढ़ के चले आते हैं, पता ही नहीं चलता क्या पढ़ के आए थे, जबकि माजरत के साथ जबकि पूरी नमाज, अब कुरान तो खैर ज्यादा सफात का है, लेकिन अगर पूरी नमाज का तर्जुमा लिखा जाए तो फिर आधे सफ़े में आ जाएगा। हमारा वो जवान कि एग्ज़ाम के पीरियड में आकर वो सैकड़ों सफ़े याद कर लेता है, वो आधे सफ़े की नमाज का तर्जुमा भी मुतवज्जे नहीं होता, फिर बाद में आके सवाल करता है कि मौलाना जब हम नमाज पढ़ते तो हमारा जहन इधर उधर जाता, क्यों नहीं जाएगा, क्योंकि जो पढ़ रहे हैं वो समझते नहीं, तो जहन को तो कहीं जाना है, अगर समझ रहे होते तो जहन वहीं रहता कि क्या पढ़ रहे हैं, लेकिन जो अल्फाज अदा कर रहे हैं जब उसका माना ही नहीं मालूम है तो जहन तो ठहरा नहीं रहेगा, जहन कहीं और जाएगा, बच्चों का जहन है तो स्टेडियम में जाएगा, ख्वातीन का जहन है तो किचन में जाएगा, कहीं ना कहीं जहन बहरहाल जाएगा, जहन को तो रोका नहीं जा सकता, तो बेहतरीन तरीका कम से कम ये, अलबत्ता जहन को रोकने के और बाला तरीके भी हैं, लेकिन कम से कम ये तरीका है कि आके उसका तर्जुमा पढ़े इंसान, जाने की क्या पढ़ रहा है, कितने अजीम कलिमात को अदा कर रहा है। तो उन बुजुर्गवार ने जाकर आयतुल्लाह जाफर सुभानी से कहा, दामाद ने अपने खुसरे मोहतरम से कहा कि ये हमारे ऊपर इल्ज़ाम लगाया जाता है कि हम कुरान में तहरीफ के कायल हैं, तो अहले सुन्नत बिरादरान के यहाँ भी ऐसी रवायतें हैं जो तहरीफ की हैं, तो हम भी एक किताब लिखते हैं जिसमें ये साबित करें कि आप भी तो तहरीफ के कायल हैं। देखिए यहाँ पर कोई तंज नहीं हो रहा है, इस मिंबर से तय ही नहीं कि किसी के ऊपर तंज हो ना, सबके साथ एहतराम के साथ एक इल्मी गुफ्तगू है। उन्होंने जाके पूछा, कहा कि हम भी एक ऐसी किताब लिखें कि जिससे ये साबित हो कि वहाँ आप भी तहरीफ के कायल हैं, तो उन्होंने जवाब में कहा कि नहीं, ये काम करने की ज़रूरत नहीं है। कहा क्यों, क्या इसलिए कि अगर मुमकिन है कोई हमें कहे कि आप तहरीफ के कायल हैं तो कहने दें, लेकिन अगर हम भी कहेंगे कि वो तहरीफ के कायल हैं तो कल एक मगरबी स्कॉलर या कोई भी इंसान आकर ये लिखेगा कि शिया सुन्नी दोनों इस बात पर मुत्तफिक हैं कि कुरान असली नहीं है, असल कुरान खतरे में पड़ जाएगा, लिहाजा असल कुरान को खतरे से बचाने के लिए इल्जामात पे खामोश रहो, इल्जाम ना दो। क्यों, इसलिए कि इल्जामात का कोई फायदा नहीं है, असल कुरान बहरहाल महफूज है। हाँ ये एक रवायत आप सुनते हैं और हकीकी सही रवायत है कि रसूलुल्लाह के बाद अमीरुल मोमिनीन घर में बैठ गए, कहा जब तक कि कुरान को मैं पूरी तरह जमा नहीं कर लूंगा नहीं आऊंगा बाहर घर से, रिदा नहीं डालूंगा अपने दोष पे, रिदा डालने का मतलब ये कि बाहर ही नहीं आऊंगा, क्योंकि बगैर रिदा डाले हुए बाहर नहीं आया करते थे। वो जो अमीरुल मोमिनीन कुरान उन्होंने आमादा किया, तैयार किया, पेश भी किया, जो नहीं कबूल किया गया, उस कुरान की खूबी ये थी कि उन कुरान की तमाम आयतों के साथ साथ ये भी बयान किया गया था कि कौन सी आयत कहाँ पर नाजिल हुई, कौन सी आयत का सही मतलब क्या है, कौन सी आयत किसके लिए नाजिल हुई, आयत की बहुत सारी बारीकियों के साथ अमीरुल मोमिनीन ने वो कुरान पेश किया कि जो उम्मत मुसलमा कबूल नहीं कर पाई, ये नहायत थी अफसोस का मकाम है कि वो जिसने सबसे ज्यादा रसूलुल्लाह की जबान से कुरान सुना था
और जिसने सबसे ज्यादा बेहतर तौर पर रसूलुल्लाह से सुन सुन के कुरान हिफ्ज किया था और कुरान के तमाम रमूज से जो आशना था उसका आमादा किया हुआ कुरान, उससे उम्मत मुसलमान को महरूम रखा गया। ये एक अफसोस का मुकाम है, लेकिन वो कुरान अहले बैत अलैहिस्सलाम के पास रहा, आइम्मा के पास वो कुरान रहा, और आइम्मा बाद में जो कुरान की तफसीर बयान करते रहे उसमें उस कुरान से इस्तेफादा करते रहे जो अल्हम्दुलिल्लाह अहले बैत की तफसीर के नाम पर अभी मौजूद है। तो असल मसला यहाँ पे गुफ्तगू आई थी कि कुरान हक के तौर पर मौजूद है, और कुरान आकर बयान करता है कि अल्लाह की जात है वो है हक। ज़ालिका बिअन्नल्लाह हुवल हक, अल्लाह की जात हक है, लेकिन सिर्फ हक नहीं बयान किया बल्कि फरमाया वअन्ना मा यदऊन मिन दूनही फहुवल बातिल, और अल्लाह के सिवा जिसको भी पुकारा जाए, अलोहियत के मकाम पे आकर जिसको भी पुकारा जाए वो है बातिल, जो कि अलोहियत के लायक फकत एक जात है, वो है अल्लाह की जात, जिस तरह से भी पुकारा जाए। हाँ, एक बहस बाद में आएगी कि एक फर्जंद अपने बाप को पुकारता है, अपनी माँ को पुकारता है, एक उम्मत अपने नबी को पुकारती है, तो ये पुकारना अल्लाह के पुकारने के बराबर में है या ये पुकारना दरहकीकत अल्लाह ही को पुकारने के लिए है? अगर ये अल्लाह के पुकारने के बराबर में हो तो मुश्किल है, लेकिन ये कि चूंकि अल्लाह की तरफ से इजाजत दी गई है लिहाजा यहां पर मुश्किल नहीं। ये बहस जो इंशाल्लाह बाद में आपकी खिदमत में अर्ज की जाएगी, एक बहस है तूल की और अरज की। अगर दो किरदार को अरज में, अल्लाह के अरज में किसी को लाया जाए तो यहां से शिर्क है। अरज यानी बराबर में, अगर कहीं भी अल्लाह के बराबर में किसी को भी लाया जाए यहां से शिर्क की वादी शुरू हो जाती है और खतरनाक वादी। और कुरान कहता है कि इन अल्लाह ला यग़फ़िरु अन युश्रिका बिह وَيَغْفِرُ مَا دُونَ ذَلِكَ لِمَن يَشَاءُ, अल्लाह जिस गुनाह को भी चाहेगा माफ कर देगा, लेकिन सिर्फ एक मसले को माफ नहीं करेगा कि अल्लाह का शिर्क किया जाए। ये भी कुरान है, ला يَغْفِرُ أَن يُشْرِكَ بِهِ, शिर्क माफी के लायक नहीं है। अगर हालत शिर्क में इंसान चला गया तो अब माफी के, उसमें कोई माफी की कोई गुंजाइश नहीं। माफी है कब तक? उस वक्त तक जब अपनी जिंदगी ही में मुतवज्जे हो जाए और शिर्क की वादियों से निकलकर तौहीद की वादी में दाखिल हो जाए, वहां से माफी है। चूंकि थे अंबिया के असहाब बहुत सारे थे जो शिर्क की जिंदगी गुजारते थे, लेकिन जब उन्हें हकीकत मालूम हुई तो आके हक के सामने तस्लीम हो गए, और तस्लीम हो गए हालत अहले तौहीद बन गए, उनके गुनाह माफ हो गए। सिर्फ गुनाह माफ नहीं हुए बल्कि पिछले आमाल भी माफ कर दिए गए। ये नहीं कहा कि आप पिछले 20 सालों तक रोजा नहीं रखा है तो चलो 20 साल का रोजा रखो, कहा नहीं माफ है। पिछले 40 साल नमाज नहीं पढ़ी है तो चलो 40 साल की नमाज पढ़ो, कहा नहीं यहां माफ है, यहां माफ है। हाँ, अगर कोई आलम इस्लाम में दाखिल होने के बाद ना पढ़ रहा हो तो उसको अदा करनी पड़ेगी, वो नहीं अदा करने का तो उसके बेटे के ऊपर वाजिब रह जाएगी बड़े बेटे पर। लेकिन अगर शिर्क की जिंदगी में रहा है और फिर वादी आलम इस्लाम में दाखिल हुआ है तो कानून कुरान एक कुरान हदीस का कानून मौजूद है कि फरमाता है, उसमें कहा गया कि इस्लाम जो है जुबरान कर देता है, इस्लाम यजुब मा कबला, कि जो मा पहले के है उसकी अगर जुबरान कर देता है और वो माफ हो जाता है। लेकिन अगर किसी हालत में इंसान की मौत हो गई तो मरने के बाद कुरान कहता है कि जो भी गुनाह है अल्लाह जिसे चाहेगा माफ कर देगा। कैसे? उसका भी एक पूरा निजाम है, उसका भी पूरा कानून है कैसे माफ किया जाएगा, जो भी फिलहाल गुफ्तगू नहीं। लेकिन ला यग़फ़िरु अन युश्रिका बिह, अगर हालत शिर्क में गुजर गया तो ये माफी नहीं है। हालत शिर्क यानी क्या? हालत शिर्क का मतलब ये नहीं कि अल्लाह का इनकार कर रहा है कोई, ये शिर्क नहीं है। इनकार करने को कहते हैं कुफ्र, शिर्क कहते हैं ना, अल्लाह को मान रहा है लेकिन अल्लाह के बराबर भी किसी को मान रहा है, इसको कहते हैं शिर्क, यानी शरीक करार दे रहा है। अब ये शरीक करार देना लाजिम नहीं है कि इंसान जबान से कलमा पढ़े कि एक कलमा अल्लाह का पढ़े, एक कलमा किसी और का पढ़े, क्या बराबर है करना?
इंसान अपनी अमली जिंदगी में भी अगर शिर्क का मुर्तकिब हो रहा है, यानी ये कि एक मरतबा एक हाजत अल्लाह के पास लेके जाता है वो पूरी नहीं होती तो कहता अल्लाह ने तो मेरी हाजत पूरी नहीं की, कोई और पूरी कर देगा, लाके अल्लाह के बराबर करार दे दिया। यहां से मुश्किल शुरू हो जाती है। हां, हाजत को वहां तलब किया जा सकता है जहां अल्लाह ही की तरफ से इजाजत है कि यहां भी तुम्हारी हाजतें पूरी होंगी। यह शिर्क नहीं है, क्योंकि यहां जो तलब किया जा रहा है वो तलब करना दर हकीकत अल्लाह ही से है। मसलन अगर आप पानी पीकर प्यास बुझाते हैं तो ये पानी नहीं है जो प्यास बुझा रहा है, ये अल्लाह की जात है जिसने पानी में ये असर डाला है कि प्यास बुझा दे। अगर पानी को खुदा मान लिया तो शिर्क हो जाएगा, क्योंकि हमारे यहां है ना कि हर अच्छी चीज खुदा बन जाती है। हम जिस जहां पर जिंदगी गुजार रहे हैं, हर डरावनी चीज खुदा, हर अच्छी चीज खुदा, हर बड़ी चीज खुदा। लेकिन इस्लाम की तौहीद यह है, इस्लाम यह है कि हर बड़ी चीज का खालिक भी खुदा, हर अच्छी चीज का खालिक भी खुदा, हर मुफीद चीज का खालिक भी खुदा। चूंकि हमें जो मुफीद लगता है कहते हैं तुम खुदा हो, चूंकि फायदेमंद हो, चूंकि मुफीद हो। हर डरावनी चीज का भी खालिक खुदा। अब यह अलग बहस है कि डरावनी चीज अल्लाह ने पैदा ही क्यों की, उन सब में भी हिकमतें हैं, कोई भी चीज हिकमत से खाली नहीं है। कभी तौफीक हो इंशाल्लाह कहीं पर बहस करने की, यहां पर तभी इतना मिजाज नहीं होता, फुर्सत भी कम होती है। अदल इलाही की जब बहस की जाए तो वहां पर हर बहस ये की गई है कि जो भी खिलकत है, जिस तरह की भी है, जो हमें डर भी लग रहा है जिस चीज से, वो सब उसमें कहीं ना कहीं कोई राज छिपा हुआ है। जो हम नहीं चाहते वो भी हमारे लिए कहीं ना कहीं खैर है। हमें जलजले पसंद नहीं है, हमें तूफान पसंद नहीं है, हमें बहुत सारी चीजें पसंद नहीं है, लेकिन इन सब में कहीं ना कहीं तुम्हारे लिए खैर छिपा हुआ है। अभी हमें आप बहस छेड़ेंगे तो मुश्किल हो जाएगी, लेकिन नमूने के तौर पर एक बात कह दें ताकि जहन में रहे। मसलन अगर जलजला आता है तो लोग परेशान हो जाते हैं, इतनी जाने चली गई, इतने घर टूट गए, इतनी मुश्किल हो गई, जलजला आ गया, क्यों जलजला आया, अल्लाह ने जलजला पैदा ही क्यों किया, होता है ना ये सवाल जहनों में, असल ये जलजला आया क्यों, कितने यतीम हो गए, कितनी बेवा हो गई। क्या नहीं, जलजला इसलिए आया कि ये जमीन जो बनी हुई है, जमीन के अंदर बहुत सारे बुखारात हैं, जमीन के अंदर का टेम्परेचर बहुत ज्यादा है, 2000 डिग्री से भी ज्यादा है, इस हद तक टेम्परेचर ज्यादा है कि यही पत्थर और ये सारी चीजें आग की तरह बहती हैं, जो कभी कभी निकल भी जाती है और आप देखते हैं उसे, बहुत ज्यादा टेम्परेचर है। उस टेम्परेचर उस सब पिघलने और आग के नतीजे में बुखारात बनते हैं, उन बुखारात को जब इकट्ठा हो जाते हैं तो वो कुछ ना कुछ करेंगे, बुखारात होंगे तो वो हरकत करेंगे। जो बुखारात कुवत है, ताकत है, उसमें एनर्जी है, स्टीम में एनर्जी है। ये अल्लाह ने अजब काम किया है कि मुलायम से मुलायम तरीन चीजों को मजबूत तरीन चीज में तब्दील कर दिया। पानी जो इतना मुलायम है, अगर तूफान की शक्ल में आ जाए तो कोई भी चीज से रोक नहीं पाता। हवा जो इतना मुलायम है, अगर जोर में आ जाए तो कोई भी चीज से नहीं रोक पाती। ये मुलायम से मुलायम और नाजुक से नाजुक और नर्म से नर्म चीजों को सख्त और मजबूत से मजबूत चीजों में तब्दील करने वाली जात अल्लाह की है, उसने किया, इस तरह निजाम बनाया हुआ है। लेकिन ये बुखारात अगर जमीन के अंदर जब ज्यादा हो जाते हैं तो जमीन हिलाते हैं थोड़ा बहुत, जैसे बचपन में सिखाया जाता था कि जब पतीली में खाना पकता है तो ढक्कन हिलना शुरू होता है, ये ढक्कन थोड़े से बुखारात से हिलता है, थोड़ी सी स्टीम से हिलता है, दूसरी स्टीम होती है तो ट्रेन को पहले हिलाती थी, जब ये स्टीम इंजन नहीं रह गया, ये स्टीम जब बहुत ज्यादा हो जाती है तो पूरे जमीन के कुछ सिलों को हिला देती है, उन सिलों के हिलने के नतीजे में जलजला आ जाता है। अब कहें ये स्टीम है ही क्यों, ये जलजला है ही क्यों, अगर ये स्टीम ना हो, अगर ये जलजला ना आए और ये सारी स्टीम जमा होती रहे तो क्या होगा। कभी आपने देखा है प्रेशर कुकर से सीटी निकलती है और भाप निकल जाती है, लेकिन अगर ये सीटी बंद कर दी जाए मजबूत तरीके से तो क्या होगा, ये प्रेशर कुकर फट जाएगा, फटेगा तो बड़ी तबाही लाएगा उस किचन की हद तक। और ये जमीन अगर इससे ये भाप ना निकले कभी कभी और ना हिले, तो ये जमीन अगर फटेगी तो ये तबाही उसकी कहीं ज्यादा होगी।
अब आपको इसकी जरूरत ही क्या थी, ठंडी ठंडी जमीन होती, अगर ये ठंडी ठंडी जमीन होती तो ये सारी नेमतें जो जमीन के अंदर हैं या जमीन के बाहर है वो सब आपको नहीं मिलती, जिंदगी ही ना रह जाती। लेकिन एक सिलसिला है, हर सवाल का जवाब दिया गया है, लेकिन निजाम अल्लाह ने यह बनाया है, कानून पूरा अल्लाह ने यह बनाया हुआ है कि सब हर जगह कहीं ना कहीं हक राज रखा हुआ है। और इन सब कानून को देखकर उन सारी नेमतों को जो हमें नेमत लगती है वो भी, और वो जो हमें मुसीबत लगती है उसके अंदर छिपी हुई नेमत भी, कुछ चीजें हमें लगती हैं मुसीबत लेकिन उसके अंदर बहुत सारी नेमतें छिपी होती है। ये खुद एक अलग मौजू है, शायद कभी इस पर इशारा हो, और बहुत अहम मौजू है कि बाद वक्त हमको मुसीबतें लगती हैं लेकिन इंसान ये नहीं जानता कि इस मुसीबत में कितनी बड़ी नेमत छिपी हुई है। मसलन एक बच्चा यतीम हो जाता है, ये बहुत बड़ी मुसीबत लगती है, लेकिन ये नहीं जानता कि यतीमी के संगीन मराहिल से गुजर कर के इंसान जितना कामयाब होता है वो बाप की शफकतों से मुमकिन है कामयाब ना हो, क्योंकि जितना सख्तियों से इंसान गुजरता है और कामयाबी का सफर तय करता है उतना नेमतों में और नाजो नियम में पलने वाले कामयाबी का रास्ता तय नहीं कर पाते। हत्ता अपने पसंदीदा तरीन हबीब और नबी को जब अल्लाह ने भेजा तो बचपन ही में यतीम कर दिया ताकि वो मराहिल से तय कराए, अल्लाह उनको तय कराए और तय कराए। अलम यजित का यतीम फावा, क्या मैंने तुमको यतीम नहीं पाया? यतीम यतीमी का एहसास करें, फिर अल्लाह ही की जात है जो पनाह देने वाली भी है, वो सारे कानून उसने बनाए हुए हैं। लेकिन ये वो जात है कि जिसके मुकाबले में अगर किसी को पुकारा जाए तो कहा ये बातिल है। लेकिन हक को बातिल हमेशा सामने है एक दूसरे के, ये ना कहे कि हक है तो बातिल नहीं है, नहीं, हक है तो बातिल भी है मुकाबले में। अलबत्ता बातिल ये अगर जो हक की इंशाल्लाह एक बहस करनी पड़ेगी, मजबूरन करनी पड़ेगी, क्योंकि हर एक अपने आप को हक कहता है, कोई है ऐसा जो अपने आप को हक ना कहे? कोई स्कॉलर, कोई फलसफी, कोई मजहब, कोई दीन, कोई जवान, कोई भी अपने आप को बातिल नहीं कहता। मियां बीवी में लड़ाई होती है, वो कहते हैं मैं हक हूं, वो कहते हैं मैं, हर एक तो हक नहीं है। अगर लड़ाई है पहले आपके सामने का हक, हक में कभी लड़ाई हो ही नहीं सकती, अगर लड़ाई है तो कहीं ना कहीं बातिल। तो ये हर मजहब के लोग, हर दानिशमंद, हर फैलसूफ, हर स्कॉलर, हर फलसफे पेश करने वाले, हर आइडियोलॉजी के लोग, वो सब कहते हैं हक है। तो हक है क्या और हक को पहचानने का मेयार क्या है, कैसे पहचाना जाए कि क्या हक है, ये एक बहस है। इंशाल्लाह जल्दी ये बहस आएगी और ये लाजिम है, चूंकि हमारे मौजू ये है इसलिए यह बहस करनी पड़ेगी। वो भी कुरान ने आकर पहचानवाया बाकायदा तौर पर कि हक को पहचानने का मेयार क्या है कुरानी आयत से, चूंकि हम कोई आकर मेयार पेश करेंगे तो आप यही कहेंगे कि पता नहीं ये बात सही है, और कुरान ने भी जो बात पेश की है वो ये कह के हमें नहीं मानना है क्योंकि अल्लाह ने पेश किया, हम मुसलमान हैं, हम अल्लाह कह के मानेंगे। लेकिन कुरान ऐसी बातों को आकर ऐसी अकली और फितरी तौर पर पेश करता है कि अगर इंसान के पास अक्ल है किसी भी मजहब का, ये बहुत अहम नुकता है। कुरान ने हर बात ये कह के नहीं मनवाई कि मैं अल्लाह हूं लिहाजा मान लो, क्योंकि वो जो अल्लाह को मानता है वो तो मान लेगा, लेकिन जो अल्लाह को मानता ही नहीं वो कैसे मानेगा, लिहाजा उसके लिए अक्ल की बातें हैं कि अगर अक्ल है तो मान लेगा। लिहाजा बहुत सारे कुरान की बहुत सारी आयतें ऐसी हैं कि जहां पर इंसान को यह कहकर नहीं मनवाया जा रहा है कि मैं कह रहा हूं इसलिए मान लो, ना, ये अक्ल है इसलिए मान लो, ये फितरी बात है इसलिए मान लो, ये दलील है इसलिए मान लो, इसलिए मनवाया गया। बस ये दो चीजें हमेशा हैं, लेकिन एक कानून कुरान ने और बयान किया, जल्दी से ही बयान करें और आगे बढ़े, फिर इंशाल्लाह बात के मरहले में और गुफ्तगू होगी इसी मौजू पर। एक कानून कुरान ने और बयान किया और वो ये है कि जाल हक वज़हकल बातिल, सुनी हुई आयत, इन्नल बातिल काना ज़हूका, हक आया और बातिल गया, बातिल की हुक्मरानी वहीं तक है जब तक हक ना आए। अगर हक आ जाए तो हक में इतनी कुव्वत है और इतनी जज्जाबियत है कि फिर बातिल के रहने की कोई गुंजाइश नहीं रह जाती। ये बहुत अहम कानून है, ये नहीं कि हक बातिल दोनों साथ में रहेंगे, ना, जाल हक वजहकल बातिल, हक आया
और बातिल गया हमेशा हर दौर में। कि यह आयत आम तौर से शायद आप ज्यादा सुनते हैं हजरत इमाम ज़मान अज्जलल्लाहु ताला फरजहु शरीफ के लिए, कि जब हक बतौर कामिल आएगा तो बातिल बतौर कामिल चला जाएगा। वो एक मिसदाक है और अजीम तरीन मिसदाक है कि जहां पूरी दुनिया पर हक का गलबा होगा और जब हक का गलबा होगा तो बातिल जाता नजर आएगा। अभी क्या होता है, अभी एक जगह हक है वहां से बातिल खिसक के कहीं और चला जाता है, फिर वो अपनी जमीन पर फराम करता है, मैदान फराम करता है, आमादगी करता है, लश्कर तैयार करता है, आता है फिर हक के मुकाबले, फिर जंग शुरू हो जाती है। यह आपको बातिल के जंग का सिलसिला, ये कब तक रहेगा? ये उस वक्त तक रहेगा जब तक कि पूरी सरजमीन पर हक ना आ जाए। और पूरी जमीन पर हक कब आएगा? जब हक के आखिरी नुमाइंदे का जहूर होगा। اللهم صل على محمد وعلى لہذا عام طور سے یہ آیت آپ نے وہاں کے لیے سنی ظہور کے لیے، لیکن وہ آیت مخصوص نہیں ہے ظہور کے لیے۔ ایک کام ہم کرتے ہیں کہ آیتوں کو آ کر مخصوص کرتے ہیں۔ امام محمد باقر علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اللهم صل على محمد، تو جو اب آیتوں کو سنو تو آیتوں کو کسی خاص جگہ زمانے سے مخصوص نہ کر مفہوم بتا رہے ہیں، کیونکہ اگر یہ کام کرو گے تو آیت کی ہدایت سے تم خود محروم ہو جاؤ گے۔ آیت ٹھیک ہے کسی وقت پہ آئی تھی کیونکہ اس کی موقعیت تھی، کوئی اس کا شان نزول تھا، شان نزول تھی کسی خاص کے فرد کے لیے آئی تھی، لیکن اسی آیت میں قانون بیان کیا جا رہا ہے۔ مثلا ولید نے غلطی کی تھی، آیت نازل ہوئی ان جاکم فاسقم بنبئ فتبینوا، گئے تو زکات لینے کے لیے، رسول اللہ نے بھیجا جاؤ زکات لے کے آؤ ٹیکس، کچھ لوگوں کو لے کے گئے زکات لینے کے لیے، وہاں جس محلے میں زکات لینے گاؤں تھا وہاں گئے زکات لینے کے لیے، وہ لوگ یہ سمجھ کے کہ رسول اللہ کا نمائندہ آیا، آئے استقبال کرنے کے لیے، شور و گل کے ساتھ نعرے لگاتے ہوئے استقبال کرنے آئے۔ وہ عربوں کے پاس تلوار تو ہمیشہ یوں بھی پہلے رہا کرتی تھی، ساتھ میں تلوار بھی تھی اور استقبال کرنے کے لیے شور بھی کر رہے تھے۔ یہ بیچارے ڈر گئے کہ چونکہ ولید کی اس خاندان سے پہلے سے دشمنی تھی، وہ سمجھا کہ چونکہ میری پرانی دشمنی ہے، یہ سمجھ گئے کہ میں آیا ہوں لہٰذا مجھ سے لڑنے کے لیے آ گئے، یہ بھاگے بھاگے واپس چلے آئے بجائے کہ زکات وصول کرتے، ڈر کے وہاں سے بھاگے۔ اور بھاگ کے جب یہاں پہنچے رسول اللہ کے پاس، کہا کہ ہم تو زکات لینے گئے تھے اور وہ لوگ جنگ کرنے پہ آمادہ تھے۔ اب یہ رسول اللہ کے پاس جو لوگ بیٹھے ہوئے تھے اصحاب، ان کو غصہ آ گیا کہ یہ کیا بات ہے، زکات لینے گئے، اتنی جرات کیسے پیدا ہوئی، چلو ان کو سزا دی جائے۔ قرآن کی آیت نازل، ان جاءکم فاسق بنبع فتبینوا، دیکھو اگر فاسق و فاجر انسان کوئی خبر لے کے آئے تو پہلے تحقیق کر لو، یوں ہی فارورڈ کرنا نہ شروع کر دو ہر خبر کو، جو ہمارے پاس جوان کر رہے ہوتے ہیں نا، پہلے تحقیق کر لو، تبینوا، ریسرچ کر لو کہ بات صحیح ہے یا صحیح نہیں ہے۔ پھر قرآن کہتا ہے کہیں ایسا نہ ہو کہ فتصبحوا علی ما فعلتم من آدمین، کہیں ایسا نہ کچھ ایسا کام کر بیٹھو کہ بعد میں تمہیں ندامت ہو کہ جا کر لڑنے کے لیے تلوار لے کر جنگ کرو، بعد میں معلوم یہ بیچارے تو آئے تھے زکات دینے کے لیے، ان کا گلا کاٹ دیا گیا خدا نخواستہ، بعد میں شرمندہ ہونا پڑے۔ لہذا شرمندگی سے بہتر یہ ہے کہ بعد میں کوئی کہے کہ تم نے یہ غلط میسج کیوں بھیجا، تحقیق کی تھی یا نہیں کی تھی، پہلے ہی تحقیق کر لو۔ یہ قانون تھا، قانون آیت ایک فرد کے لیے نازل ہوئی لیکن قانون قیامت تک کے لیے۔ یہ قرآن کی آیت اس طرح ہے، آیت کسی ایک خاص مقام پر نازل ہوئی لیکن قانون قیامت تک کے لیے ہو گیا۔ لیکن یہ آیت، یہ اس طرح کی اور بہت ساری آیتیں جب پڑھتے ہیں تو ٹھیک ہے اس کے مصداق بہت سارے ہیں، اس آیت کا بھی سب سے بڑا مصداق وہی زمانہ ہے کہ جب حق پوری دنیا پہ غالب ہو جائے گا، جعل حق و زحق الباطل۔ لیکن یہ قانون ہے قرآن کا کہ جب بھی کہیں پر حق آئے گا تو باطل کو اپنا بوریا بستر باندھنا پڑے گا، باطل وہاں سے جائے گا۔ اب اگر ہمارے درمیان میں باطل نظر آ رہا ہے تو یہ سمجھ لیں کہ ابھی حق نہیں آیا ہے، یہ مشکل ہے۔ اگر آپ دیکھیں دین کے نام پر باطل ہو رہا ہے، باطل کے سپورٹ کیا جا رہا ہے، کیمروں کے سامنے باطل کا سپورٹ ہو رہا ہے، میڈیا کو بلا بلا کے باطل کا سپورٹ ہو رہا ہے، قرآن تو کہتا ہے کہ ذالکہ، جو کچھ بھی حق ہے وہ اللہ کی ذات حق ہے، یا اللہ کے سوا کی تائید ہو رہی ہو،
سپورٹ کیا جا رہا ہو تو یہ سمجھیں کہ اگر یہ باطل کی باتیں ہمارے درمیان میں بھی اگر نظر آ رہی ہیں اور خدا نخواستہ کبھی کبھی دین کے نام پہ بھی نظر آتی ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ابھی حق آیا ہی نہیں ہے، ابھی حق سے آشنا ہی نہیں ہوئے ہیں، ابھی حق سے آشنا ہی نہیں کیا گیا ہے۔ اگر حق سے آشنا ہوتے تو اس طرح اسلام اور شیعت کی بدنامی کا سبب نہ بن رہے ہوتے۔ مجبوراً مجھے یہ جملہ کہنا پڑا، چونکہ اسی ایک سال میں اتنے برے نمونے سوشل میڈیا کے ذریعے سے آئے ہیں آپ کے اسی لکھنؤ سے، افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے، ایسے ایسے منظر سامنے آئے ہیں، ایسے ایسے نازیبا منظر سامنے آئے ہیں باطل کے، کہ جہاں مجبوراً یہ کہنا پڑا ہے کہ یہاں حق ہوتا تو یہ باطل کے نمونے سامنے نہ آتے۔ اب آپ جا کے خود ہی ڈھونڈیں، آپ تک بھی پہنچا ہوگا، جوانوں تک تو پہنچتا ہے، بزرگ ممکن ہے اس کی طرح متوجہ ہوں یا کم متوجہ۔ اتنے نازیبا نمونے، اتنی چاپلوسیاں، اتنا گھناؤنا منظر، یہ سب کیوں ہوا؟ یہ سب اس لیے ہوا کہ مشکل یہ تھی کہ حق ہی نہیں تھا، کسی نے حق ہی سے آشنا نہیں کیا تھا۔ اگر حق ہوتا، ذالک بان اللہ ھو الحق، اگر اللہ حق کے طور پر ہوتا تو یہ باطل کی نہ تائید ہوتی، نہ ترویج ہوتی، نہ سپورٹ ہوتا۔ ہاں ٹھیک ہے، ہمیں کسی دین سے نہ لڑنا ہے، نہ دین نے لڑنے کی بات کہی ہے، نہ جنگ کی ضرورت ہے، کسی دین سے جنگ نہیں ہے۔ یہ بحث پچھلے سال ہم کر چکے ہیں کہ اصل کسی دین میں جنگ ہے ہی نہیں، جنگ وہاں پر ہے جب کسی دین کو یا تو غلط پیش کیا گیا ہو یا دین سے دھوکہ دیا جا رہا ہو دین کے ذریعے سے۔ یہ دھوکہ دینے والے آ کر جنگ کرتے ہیں، ورنہ مذہب میں جنگ ہے نہیں کہ ایک مذہب پرانا ہے، ایک مذہب اور کامل تر ہو کے نیا آیا ہے۔ کبھی ایسا ہوتا ہے کہ پرائمری کے بچے پی ایچ ڈی لوگوں سے آ کر جنگ کر رہے ہیں، کہہ رہے نہیں تمہارا علم زیادہ ہے، ہمارا علم کم ہے، جنگ نہیں اس میں ہوتی۔ کبھی ہوتا ہے کہ پرانا ایک ورژن کسی سافٹ ویئر کے موجود تھا، اب نیا ورژن آ گیا تو دونوں آپس میں لڑنے لگا، نہیں وہ پرانا تھا اب نیا آ گیا، اور زیادہ کامل ہے، اور زیادہ پرفیکٹ ہے، اور زیادہ بہتر ہے۔ دین کی بھی یہی حال ہے، ہر وہ دین جو ڈیوائن ریلیجن ہے، ہر وہ دین جو الہی اور آسمانی ہے، ہر وہ جو اپنا بنایا ہوا نہیں ہے بلکہ خالق کی طرف سے آیا ہے، وہ کچھ پرانا دین ہے، کچھ اس کے بعد کا دین ہے، کچھ اس کے بعد کا دین ہے، کچھ کامل ترین دین ہے۔ تو دین اور دین کے درمیان میں تو لڑائی نہیں ہے۔ ہاں اتنا ضرور ہے کہ ایک پرانا دین ہے، وہ اتنا کامل نہیں تھا، اس زمانے کے لحاظ سے وہ بھی کامل تھا، لیکن کامل ترین دین وہ ہے جو آخری دین ہے۔ یہ بہت سادہ سی بات ہے، کامل ترین دین کون سا ہوگا؟ جو آخری دین ہوگا۔ تو اس میں جنگ نہیں ہے، دین میں لڑائی ہے ہی نہیں، دھرم اور دھرم میں لڑائی ہے ہی نہیں۔ اگر ڈیوائن ہے، اگر اپنا بنایا ہوا ہے تو باطل ہے، باطل ہے تو لڑائی ہے، یہ قانون ہے۔ اگر ہم نے اپنا مذہب بنایا، بعد میں یہ بھی کریں گے، حتیٰ اگر ہم نے اپنی شیعت بنائی تو اس شیعت کی بھی لڑائی ہے اس شیعت سے جو اہل بیت کی شیعت ہے، جو آپ یہی دیکھ سکتے ہیں اسی لکھنؤ میں دو طرح کی شیعت آئے گی۔ اگر ہمارا اپنا بنایا ہوا ہے تو وہ تو لڑائی ہوگی اس کو، چونکہ جو ہم بنائیں گے وہ بہرحال باطل ہوگا، جو بنانے کا ہمیں حق ہی نہیں ہے۔ مذہب اور دھرم بنانے کا حق صرف اسے ہے جس نے ہمیں پیدا کیا ہے۔ ہم ابھی یہ بھی نہیں کہہ رہے اللہ، اصل قرآن نے بہت، میں نے شروع میں کہا نا کہ قرآن بعد آئے تھے، یہ کہتا کہ، یہ نہیں کہتا، کہتا کہ یا ایھا الناس، اے تمام لوگوں، یہ نہیں کہا اے مسلمانوں، یہ نہیں کہا اے مومنوں، کہا ایھا الناس عبدوا ربکم الذی خلقکم، یہ نہیں کہا عبدوا اللہ۔ جب انبیاء آتے تھے مومنین کے سامنے کہتے عبدوا اللہ، اللہ کی عبادت کرو، لیکن قرآن یہاں کیا کہتا ہے؟ یہ نہیں کہتا کہ عبدوا اللہ، اللہ کی بندگی کرو، کہتا ہے عبدوا ربکم الذی خلقکم، تم اپنے اس روز کے پالنے والے کی عبادت کرو جس نے تم کو پیدا کیا ہے۔ اب ہر مذہب کے لوگ جا کے ڈھونڈو کہ کس نے خلق کیا ہے، مسئلہ حل ہو جائے گا، جنگ کی بات نہیں ہے۔ لہذا دو دھرم یا دو ریلیجن یا دو مذہب میں جنگ ہو ہی نہیں سکتی اگر وہ الہی، اگر وہ ڈیوائن ہے، اگر وہ صحیح ہے۔ ہاں اگر اپنا بنایا ہوا ہے تو باطل ہے، اور باطل حق میں لڑائی ہمیشہ جاری رہے گی۔ وہ بعد والی جو بات کی، انشاءاللہ اس کی بعد میں وضاحت اور کی جائے گی، ابھی فرصت زیادہ نہیں رہ گئی، یہ مجلس تھوڑا آج دیر میں بھی شروع ہوئی ہے،
बस ये हक़ को बातिल का मारका है और ये हक़ को बातिल हमेशा हैं और हमेशा भी ये जंग जारी है। ये कि हुसैन इब्ने अली सलामुल्लाह अलैह ने क्या रोल अदा किया है जो हमारे मौजू का हिस्सा है, वो ये है कि जग जब भी जिस जमाने में भी हक़ व बातिल की अगर जंग होगी तो वहां सबसे बड़ा मददगार बन के जो आएगा वो हुसैन इब्ने अली का किरदार है। चूंकि ऐसी जंग लड़ी है आकर मारके करबला में कि हक और बातिल को रोशन और वाजह करके रख दी। ये जो आप सुनते रहते हैं हुसैन इब्ने अली ने दीन बचा लिया, दीन किस तरह बचाया? दीन इस तरह बचा लिया कि करबला के वाकये के बाद अगर कोई हकीकी दीन ढूंढना चाहे तो उसे मिल जाएगा, यानी महफूज है। अगर करबला ना होती तो बनी उमैया और बनी अब्बास इस्लाम को उसी तरीके से ख़त्म कर देते जैसे इसके पहले ईसाइत को ख़त्म कर दिया गया था। जनाब ईसा की ईसाइत अपनी बनाई हुई ईसाइत है, जिस तरह इससे पहले यहूदियत को जनाब मूसा के दीन को ख़त्म कर दिया गया था जो जनाब मूसा का हकीकी दीन था, वही सब कुछ होता रसूलुल्लाह के दीन के साथ। हुसैन इब्न अली सलामुल्लाह अलैह ने कुर्बानी देकर असली दीन का चेहरा महफूज रखा। इसका मतलब ये नहीं कि बातिल दीन है ही नहीं, ना है, लेकिन अगर कोई बातिल दीन से हकीकी दीन की तरफ सफर करना चाहे तो करबला के जरिए से ये सफर मुमकिन है, क्योंकि राह है हुसैन इब्ने अली बाकी है। वरना ये बात पहले अर्ज की जा चुकी है, यूं नहीं हो कि इमाम हुसैन सलाम ने आकर यजीद को खत्म कर दिया। यजीद खत्म नहीं हुआ, यजीद उसके बाद भी बाकी रहा और यजीद आज भी बाकी है, क्योंकि जब तक बातिल है कोई ना कोई यजीद है। लेकिन हुसैन इब्ने अली वो अंदाज हमें देकर चले गए हैं कि जब भी किसी यजीद के सामने आए तो तुम अकेले होते हुए भी तुम्हें घबराने की जरूरत नहीं है, तुम्हें डरने की जरूरत नहीं है, तुम मैदान में आना, मदद हुसैन इब्ने अली कर रहे होंगे, हक हुसैनियत की तरफ से मदद हो रही होगी हक की, और ये मदद का सिलसिला जारी है। आज आलम इस्लाम में जहां जहां भी हक व बातिल के दरमियान में टकराव है वहां आज भी हुसैन इब्ने अली मदद कर रहे हैं। हम नहीं ले पा रहे हैं मदद, हमने करबला से और मुहर्रम से क्या लिया? जन्नत ले ली है, फर्श अदा ले ली है, तबर्रुक ले लिया है, बरकत ले ली है, ये सब कुछ ले लिया है, लेकिन राह हक पर चलना अभी नहीं लिया है, ये अभी नहीं लिया है। खुदा करे कि हमारे जवानों में बहुत सारे लोगों ने लिया और ले रहे हों, ये अभी लेना बाकी है। करबला से बिरयानी ले ली है, हलीम ले ली है, शिरमान ले ली है। हमारे एक उस्ताद है बुजुर्ग, वो फल तंज में कहते हैं कि चूंकि करबला में सब कुछ खत्म हो गया था, आखिर में कुछ नहीं रह गया था, तो बाकी में सब मिला के ये यहाँ वालों पाकिस्तान के, वो पाकिस्तान वालों कहते हैं कि जो वहाँ हलीम बहुत पकाई जाती है इन्हीं मुहर्रम के दिनों में। अब पहले साल मैंने एक बात कही थी यहाँ पर और बाद लोग शायद नहीं समझ पाया था, मैं सही तरीके से बयान नहीं कर पाया था कि उसका जिक्र बाद तक भी होता रहा और बाद लोगों ने बाद में मिंबरों में कहा। मकसूद ये नहीं है अजीज़ों कि हुसैन इब्ने अली की राह में आप तबर्रुक ना बाँटें, बाँटें तबर्रुक, लेकिन ये तबर्रुक बार बार ये कहना पड़ता है जब तक कि बात समझ में ना आ जाए हमें। ये तबर्रुक इसलिए रखा गया था कि वो लोग जो अभी हुसैनियत को नहीं समझे हैं तबर्रुक की लालच में आ जाए, आए तबर्रुक के लिए, जाएं हुसैनियत को लेकर। ये अपने लिए नहीं था, ये दूसरों के लिए था, जो हमने मखसूस कर रखा है अपने लिए, ये दूसरों के लिए था, ये रखा गया था ताकि लोगों को हुसैनियत से आशना किया जाए। ना ये कि अभी तीन चार दिन पहले बॉम्बे में था, वहां बताया कि आशूर के दिन लोग तबर्रुक इकट्ठा कर रहे होते हैं, यानी आशूर के दिन हुसैन असहाबे हुसैनी प्यासे और भूखे इस कदर की यके बाद दीगरे मक्तल में कुर्बानियां पेश कर रहे हैं और यहां कोई तबर्रुक इकट्ठा कर रहा हो, तबर्रुक बांटा जा रहा हो, अजीब है ना ये सख्त मरल। लेकिन ये चीजें इतनी एक चीज राइज हो जाती कि इंसान को अजीब भी नहीं लगती। मसलन शब आशूर में कोई इंसान अच्छा अच्छा खाना कर चाहे नजरी के नाम पे खा रहा हो, उसको अजीब भी नहीं लगता, ये सोच भी नहीं पाता कि आज वो दिन है कि जिस दिन असहाब हुसैनी भूखे थे, छोटे छोटे बच्चे भूख से और प्यास से तड़प रहे थे, इसका तस्वुर भी नहीं कर पा रहा है, क्योंकि एक राइज चीज कर दी गई है। राइज होने के बाद बहुत सारी चीजें अजीब नहीं लगती, और ये बात बहुत ज्यादा अजीब है कि बहुत सारी चीजें अजीब क्यों नहीं लगती लोगों को।
21वीं सदी में ये सब कुछ हो रहा हो, अजीब क्यों नहीं लगता लोगों को? ये अजीब लगने की चीज है। हुसैन इब्न अली ने कुर्बानी इसलिए दी थी, इसलिए नहीं दी थी कि हमको सवाब मिल जाए, इसलिए नहीं दी थी कि हमको जन्नत मिल जाए, इसलिए दी थी कि राह हक पे चलना हमें आ जाए। और राह हक पे चलना आ जाएगा तो जन्नत खुद ढूंढेगी आपको, आपको नहीं ढूंढना पड़ेगा। कुर्बानी का मकसद, देख कुर्बानी का मकसद कुछ और था, नतीजा कुछ और है। ये बात पहले की जा चुकी है, इसलिए जल्दी से कहे गुजर जाते हैं। मकसद कुछ और होता है, नतीजा कुछ और होता है। जन्नत वगैरह, सवाब वगैरह, ये सब नतीजा है, मकसद नहीं है। नतीजा बाद में आता है, नतीजे की हमें फिक्र नहीं करना है, मकसद की फिक्र करना है। मकसद क्या था हुसैन इब्न अली का? यजीद के दौर में राह हक पर चलने वाले लोग नहीं थे, हुसैन इब्न अली तड़प रहे थे। कल जुमला कह चुके, हुसैन इब्न अली की तड़प यही थी। ये तड़प नहीं थी कि मुझे तलवारें मारी जाएगी, तड़प ये थी कि अला तरौना इलल हक ला युमलुबे, तुम देखते क्यों नहीं कि हक पर अमल नहीं हो रहा है। ये हुसैन इब्न अली की तड़प थी। वह इलल बातिल ला युतनाहान, और देखते क्यों नहीं बातिल की तरफ, उससे रोका नहीं जा रहा है, हत्ता मिंबरों से नहीं रोका जा रहा है। और अगर ना रोका जाए तो आज भी हुसैन इब्न अली की ये फरियाद जारी है, अला तरौना इलल हक ला युमलुबे वाइल बातिल ला युतनाहान। हुसैन इब्न अली इसलिए निकले थे कि हमें राह हक पर चलाना सिखा दे, ताकि फिर किसी हुसैन की ये फरियाद बुलंद ना हो। मदीने से निकले मक्के तक, मक्के से भी निकले मक्के, लोग कह रहे थे ये गोशे अमन है, ये हरम है, ये हरम इलाही है, यहीं पर रह जाएं। लेकिन हुसैन इब्न अली अगर हरम में रह जाते तो आज वो रास्ता हमें ढूंढने से ना मिलता जो हुसैन इब्न अली देख रहे। ज्यादा मक्के से भी निकल गए कयाम हक के लिए। हुसैन इब्न अली मक्के से निकले सलामुल्लाह अलैह। रास्ते में मुलाकातों का सिलसिला है, मुलाकातों में आगे बढ़ते बढ़ते हुर से मुलाकात हुई। सब आते थे, गुफ्तगू करते थे, चले जाते थे। कुछ लोगों से इमाम खुद बुलाते थे, देखते थे कोई मुसाफिर जा रहा है, खासकर अगर अंदाज़ा ये होता था कि कूफे की तरफ से आ रहा है तो इमाम भेजते थे कि जाकर देखो कि कूफे की कोई ख़बर लेके आया है। चूँकि कूफे में, कल आपके सामने अर्ज़ किया, कूफे में इमाम हुसैन सलाम का नुमाइंदा मौजूद है, वो भी अपनी जान अपनी हथेली पर लेके गया है। किस लिए? ताकि हक कायम हो जाए, ना और कुछ नहीं है। हुसैन इब्न अली सलामुल्लाह अलैह को अपनी हुकूमत नहीं चाहिए। ये वो हैं कि जिनकी निगाहों में हुकूमत टूटी हुई दसियों बार सिली हुई जूतियों से भी ज़्यादा हकीर है। ख़ानदान वो है, ये कह गए हैं अमीरुल मोमिनीन। ये वो हैं कि जिनके ऊपर हुकूमत करना एक कोढ़ी इंसान के हाथ में नजिस गोश्त से भी ज़्यादा बदतर है। ये दुनिया और ये दुनिया की हुकूमत, इनको हुकूमत नहीं चाहिए। हुकूमत अगर चाहिए है तो हक को कायम करने के लिए चाहिए। और ये अमीरुल मोमिनीन पहले कह गए थे, इंशाअल्लाह बाद में भी मसाइब पे आगे बयान किया जाएगा। असल अमीरुल मोमिनीन ने हुकूमत कबूल की यही कहते हुए कि साहिबान हक को उनका हक दे दिया जाए, मजलूमों को उनका हक दे दिया जाए। इसलिए लिहाजा हुसैन इब्न अली सलामुल्लाह अलैह कूफे की खबर ले रहे हैं, क्यों? नुमाइंदा वहाँ मौजूद है। बार बार खबर ली, एक मरतबा देखा कि एक मुसाफिर चला जा रहा है, क्या भैया अब्बास जाकर बुला कर ले आओ, शायद ये कूफे से आ रहा है। अब अलफजल अब्बास गए, मुसाफिर को अपने साथ लाए कि आका बुला रहे हैं, फरजंद रसूलुल्लाह ने तुम्हें याद किया है, कुछ तुमसे बात करना चाहते हैं। लेकर आए, कहा कूफे की क्या खबर है? उसने दाहिनी तरफ देखा, बाईं तरफ देखा, लोग अतराफ में खड़े हुए थे। कहा कि आका अगर मुमकिन हो तो मैं आपसे तन्हाई में गुफ्तगू करूं, आपसे मैं अकेले में कुछ कहूं। क्या नहीं, अकेले में कुछ कहने की ज़रूरत नहीं है, ये सब वो हैं जिनका इम्तिहान लिया गया है, ये अपने हैं, ये राजदार हैं, ये हर मुसीबत को बर्दाश्त कर सकते हैं। तो कहा मैं कूफे से इस आलम में निकला कि मुस्लिम इब्न अकील के पैरों में रस्सी बांध कर उन्हें गलियों में फिराया जा रहा था। हुसैन इब्न अली को इस बात का भी गम है कि मुस्लिम शहीद कर दिए गए,
जो बहुत ही अजीम इंसान थे, जिसको हुसैन इब्न अली ने यह लकब दिया था, अखी व सिकती मिन अहले बैती, मेरा भाई और मेरे अहले बैत में से मेरा भरोसेमंद। एक ऐसे नासिर और मददगार की जुदाई भी गम के मुब्तला करती है, लेकिन कल आपके सामने अर्ज किया उससे भी बड़ा गम यह है कि मुस्लिम इब्ने अकील के लाशे को कूफे की गलियों में फिराया जा रहा है और लोग तमाशाई बने हुए। अगर आज का दिन, चूंकि हुसैन इब्ने अली की निगाहें कुछ और भी देख रही हैं, अगर आज वो मुस्लिम इब्ने अकील की लाश का तमाशा देख रहे हैं और कुछ नहीं कर रहे हैं, तो आगे बढ़कर ये 12 मुहर्रम को मेरी बहनों की बेपर्दगी का भी तमाशा देखने को तैयार हो जाएगा। नतीजा ये होता है, अगर इंसान पस्त होता है तो पस्त होते होते यहां तक पहुंचता है। अगर इस आलम में मुस्लिम इब्ने अकील को तन्हा छोड़ दिया गया तो हुसैन इब्न अली की निगाहें, हुसैन इब्न अली ने गिरिया किया है। कम मकामात हैं कि जहां हुसैन इमाम रोए हैं, जहां इमाम ने गिरिया किया वहां पर गिरिया किया, छोटी सी बच्ची को बुलाया, दस्ते शफकत फेरा, अंदाजा हो गया इस तरह से यतीमों के सर पे हाथ फेरा जाता है, कहा हाँ आए मेरी बच्ची, अब तुम मुझे अपना बाबा समझना। इतना ही काफी था, घर में एक कोहराम मच गया। ये छोटी सी बच्ची, उसके सर पर कोई शफकत का हाथ फेरने वाला मौजूद है, लेकिन अल्लाह अकबर, शाम गरीबा में कौन होगा जब 4 बरस की बच्ची फरियाद कर रही होगी कि दामन में आग लगी है, कोई बुझाने वाला नहीं। सिलसिला आगे बढ़ा, चंद जुमले अजीजों आगे बढ़े। एक मंजिल अभी तक कूफे की तरफ जा रहे थे, लेकिन रास्ते में हुर से मुलाकात हुई। हुर का लश्कर, भूखा और प्यासा लश्कर, अरब के रेगिस्तान का सफर करता हुआ, करीब ये था कि थोड़ी देर इसी हालत में रहने दिया जाए तो सबके सब खुद ही हलाक हो जाएंगे। लेकिन करीम इब्ने करीम ने, हुर ने आकर सामने आकर कुछ बात करनी चाहिए, का बात बाद में करना, तुम प्यासे लगते हो, तुम्हारे चेहरों से लगता है कि तुम प्यासे हो, तुम भूखे हो, जो कुछ भी मौजूद है इन्हें इंतजाम कर दो। ए अब्बास, अब्बास जितना भी पानी है इन्हें पिला दो, हत्ता इनके घोड़ों को पिला दो। उस दरमियान में सोचा कि अगर हम सारा पानी पिला देंगे तो बात का सफर कैसे तय करेंगे, क्या बात के लिए मेरा खुदा है जो हमारा मुहाफिज है, लेकिन अभी जितना भी पानी है इस पूरे लश्कर को भी पिलाओ और इनके घोड़ों को भी पिला दो। जब पानी पिला लिया गया और सब सैराब हो गए, तो रावी कहता है कि उसी दरमियान में जब पानी पिलाया जा रहा था, मेरी हालत ये थी कि प्यास से मैं इतना निढाल हो गया था कि मैं पानी लेने के लिए उठ भी नहीं पा रहा था। इंसान की तवानाई अलग अलग होती थी। अबुल फजल अब्बास हैं, अली अकबर हैं, असहाब हैं, दूसरे ज़ुहैर क़ैन हैं, ये सब पानी लिए हुए हैं और मशकीज़ा लिए हुए हैं, लोग आकर मशकीज़े से पानी पी रहे हैं, ये मंजर है। लेकिन रावी कहता है कि मेरी हालत ये थी कि मैं पानी नहीं पी पा रहा था, वहाँ तक जा नहीं पा रहा था। किसी दरमियान में देखा कि खुद हुसैन इब्ने अली अपने मकाम से उठे और उठकर मेरे करीब आए, एक मशकीज़े को उठाया और मशकीज़े को लाकर मेरे मुंह के करीब कर दिया, मशकीज़े के दहाने को मेरे मुंह के करीब कर दिया, लेकिन मेरे हाथ में लर्जा तारी था, मैं मशकीज़े को पकड़कर संभाल के पी नहीं पा रहा था। इस कदर मेरी हालत गैर थी कि मैंने क्या देखा कि इस करीम इब्ने करीम ने अपने चुल्लू को मेरे मुंह से लगा दिया और अपने हाथों से मशकीज़े से पानी पिलाना शुरू कर दिया। ये आशूर के चंद दिन पहले का मंजर था जब हुसैन इब्ने अली अपने हाथों से अपने आए हुए दुश्मन को पानी पिला रहे थे, लेकिन असरे आशूर से थोड़ा पहले यही हुसैन है जो 6 महीने के बच्चे को लेकर मक्तल में आए हैं और पहली बार हुसैन इब्ने अली ने हाथ फैलाया है, वो कि जिसने कभी हाथ न फैलाया था, आज आवाज दे रहा है, इल्लम तरहमूनी फरहमू हाज़ा तिफ्लि सगीर, अगर तुमको मुझ पर रहम नहीं आता, जिस छोटे से बच्चे पे रहम करो, अल्लाह अकबर, अगर पानी नहीं देना था तो कम से कम उसके कहने पर पानी दे देते, जिसने कभी आज तक सवाल न किया था, लेकिन पानी तो देना दूर की बात है, एक 3 फल का तीर आकर सीने में पैवस्त हो गया, वो जो हमेशा सबको पानी पिलाता रहा।
لله وإنا إليه راجعون سيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم بحق محمد وآل محمد ربنا تقبل منا